Hello students, today we shall learn about models. We may call it model auxiliaries because models do the function like a auxiliaries, means helping verb. When we use models, then we do not use of helping verb. If we use helping verb, then we do not use models. They do not use at the same time. So we call them model auxiliaries. Model auxiliaries are words that help the main verb in communicating. Model auxiliaries are words that help the main verb in communicating the speaker's compulsion, willingness, necessity, possibility, prediction, promise, deduction, and so on. In sab mein speaker ka communicating karwati hai, jo model auxiliary hoti hai wo. Model auxiliary can only be used in the helping verb form. I have already explained, model auxiliary can only be used in the helping form and not as the main verb in a sentence. Only helping form ke roop mein kaam karti hai, khud main verb nahi hoti hai models. Model auxiliary are used along with the base form of the main verb. Base form of the main verb ke main verb mein kaam karti hai. The base form of verb without to is known as the bare infinitive. बेस फॉर्म होती है वर्ब की जिसमें टू नहीं लगा हुआ होता है वो बेयर इन्फिनिट कहलाती है और बेयर इन्फिनिटिव के साथ मॉडल काम करता है. मीन्स टू प्लस वर्ब इज कॉल्ड इन्फिनिटिव एंड व्हेन वी डू नॉट यूज टू विद द वी वन इट इज कॉल्ड बेयर इन्फिनिटिव. व्हेन इन अ सेंटेंस देयर इज गिवन बेयर इन्फिनिट देयर इज यूजिंग मॉडल्स. मॉडल ऑक्सिलरीज आर कैन, could, may, might, must, need, ought to, ought not, shall, should, will, would, used to. In negative form, we may call can't, couldn't, mustn't, needn't, will, negative form, won't, and will, would, negative form, wouldn't. First, we will take can. When in sentence, there is shown ability in general, capacity, capability, future possibility, willingness, then we use in a sentence can model. If there is given only ability, like as मैं ये काम कर सकता हूँ, ये मेरे अंदर एक ability है. जब present की ability shown होती है sentence में, तब हम वहाँ पे can model का use कर सकते हैं. लुक एट द एग्जाम्पल. इट्स मीनिंग, हिंदी मीनिंग इज सकना. आई कैन रीड इंग्लिश. आई कैन रीड इंग्लिश, मेरे अंदर एबिलिटी है इंग्लिश रीड करने की. सेकेंड, शी कैन बाय अ कार. शी कैन बाय अ कार, इट इज हर कैपेबिलिटी, मीन्स उसका सामर्थ्य है. थर्ड, आई कैन लिफ्ट दिस बॉक्स, मैं बॉक्स उठा सकता हूँ. इट इज इन दिस सेंटेंस देर इज शोइंग कैपेसिटी. कुड, could is used for ability in past. Ability in present is show can and ability in past is always use could. Capacity, capability, conclusion, request, polite request. Through this example, I will explain you. I could swim. I could swim when I was 10 years old. It is past tense because there is given was. So we should use here could. Could हिंदी मीनिंग इज सकता था. अगर मैं कोई काम कर सकता हूँ, इट इज़ प्रेजेंट. आई कुड स्विम, मैं तैर सकता था when I was 10 years, जब मैं 10 साल का था. सेकेंड, योर ब्रदर वॉज रेसलर, आपके ब्रदर रेसलर थे. ही कुड रन फास्ट, वो तेज दौड़ सकते थे. इट इज़ हर कैपेसिटी, उनकी दौड़ने की यहाँ पे कैपेसिटी शो हो रही है. थर्ड, she was rich lady, वो रिच लेडी थी. she could buy a car, new car for her son, अपने बेटे के लिए नई गाड़ी खरीद सकती थी. here could show only past tense, can past is could. हिंदी मीनिंग ऑफ could is सकता था and can सकता है. now we will take may. words of may, permission, prayer, where we do prayer, wish, prediction, sentence में एक possibility. if we give permission,
इफ वी गिव परमिशन एंड टेक परमिशन, देते समय और लेते समय वी ऑलवेज यूज मे. यूज ऑफ मे वेरी फॉर्मल एंड ऑफिशियल, वेरी फॉर्मल एंड ऑफिशियल कैन रिप्लेस विल फॉर लेसर सर्टेनिटी. कैन रिप्लेस विल फॉर लेसर सर्टेनिटी मतलब कैन को हम इसकी जगह बहुत कम निश्चितता के लिए इसकी जगह यूज कर सकते हैं. लुक एट द एग्जाम्पल, यू मे ज्वाइन देयर ग्रुप्स फॉर दिस टास्क. यू मे ज्वाइन देयर ग्रुप, आप उनके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो इस काम के लिए, इट इज परमिशन. सेकेंड, मे गॉड ब्लेस यू, दिस इज विशिंग. थर्ड, इट मे रेन टू नाइट, इट मे रेन टू नाइट मीन्स इट इज पॉसिबिलिटी. फोर्थ, द प्रिंसिपल मे विजिट अवर स्कूल टूडे, द प्रिंसिपल मे विजिट अवर स्कूल टूडे इट इज पॉसिबिलिटी. माइट, पास्ट फॉर्म ऑफ मे, माइट इज पास्ट फॉर्म ऑफ मे, इट ऑलवेज यूज इन अ रिपोर्टेड स्पीच, हमेशा रिपोर्टेड स्पीच में इसका यूज होता है. एंड रिमोट पॉसिबिलिटी, रिमोट पॉसिबिलिटी मीन्स वीक पॉसिबिलिटी, जहाँ पे किसी काम के होने के बहुत कम चांसेस होते हैं. एग्जाम्पल, द इंस्पेक्टर सेड दैट ही माइट विजिट अवर स्कूल सून. इंस्पेक्टर ने कहा वो हमारा स्कूल देखेगा शीघ्र ही. इट इज रिमोट पॉसिबिलिटी, देर इज नॉट पॉसिबिलिटी एंड स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी. सेकेंड, आई माइट ज्वाइन यू लेटर बट आई एम नॉट श्योर. मैं बाद में तुम्हें ज्वाइन कर सकता हूँ लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ. मीन्स इट इज ऑल्सो अ वीक पॉसिबिलिटी. इट रेफर टू अ पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम एंड इज यूज विद डेज. दिस इज फॉर योर होमवर्क, यू हैव टू डू इन योर होमवर्क कॉपी. देर इज गिवन वर्ड्स ऑफ मॉडल्स सो यू कैन रिकग्नाइज इजिली विच मॉडल यू यूज इन दिस, इन दिस सेंटेंस. फर्स्ट, आई हैव लिवन इन जर्मनी फॉर 10 years एंड आई डैश स्पीक जर्मन फ्लुएंटली. आई डैश स्पीक जर्मन फ्लुएंटली, दिस इज इन दिस सेंटेंस देर इज शोइंग एबिलिटी. एबिलिटी वर्ड इज यूज ओनली फॉर कैन. सेकेंड, वी डैश नॉट मेक आउट एनीथिंग वॉट ही वॉज स्पीकिंग. वी डैश नॉट मेक आउट एनीथिंग वॉट ही वॉज स्पीकिंग. वॉज इज ओनली वर्ड ऑफ पास्ट टेंस सो इट इज पास एबिलिटी. वी कुड नॉट मेक आउट एनीथिंग, मुझे कुछ समझ ही नहीं आया वॉट ही वॉज स्पीकिंग, वो क्या बोल रहा था. थर्ड, डैश गॉड ब्लेस दिस कंट्री विद पीस एंड एबिलिटी, दिस इज विशिंग सो यू नो वेरी वेल मे यूज हियर. फोर्थ, डैश यू टर्न डाउन योर प्लेयर, दिस इज पोलाइट रिक्वेस्ट. कुड इज ऑलवेज यूज फॉर पोलाइट रिक्वेस्ट. सो दिस सेंटेंस आर फॉर योर होमवर्क. आई होप you all understood can, could, may, might model. Tomorrow we will meet again with next model. Till then, bye.